أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب أعوذ بك من همزات الشياطين، وأعوذ بك رب أن يحضرون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين، ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. قال اخسأوا فيها ولا تكلمون، إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون. إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون. قال كم لبستم في الأرض عدد سنين، قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين. گزشتہ درس میں یہ بات چل رہی تھی کہ اہل جہنم جب ان کو جہنم میں ڈالا جا رہا ہوگا تو اس وقت وہ خود اعتراف کریں گے اور کہیں گے غلبت علینا شقوتنا، اے اللہ ہم پر ہماری بدبختی غالب آ گئی تھی. ظاہر ہے کہ دنیا کی زندگی میں کوئی اپنے آپ کو بدبخت نہیں سمجھتا، بلکہ اگر کسی کے پاس کچھ دولت ہے، مال و اسباب ہیں، تو وہ سمجھتا ہے کہ میں ہی دنیا کا سب سے کامیاب انسان ہوں، جبکہ دنیا کی کامیابی مال و دولت سے نہیں، بلکہ اگر اللہ راضی ہے، چاہے مالی کمزوری کیوں نہ ہو، اگر اس نے اللہ کو راضی کر لیا، وہ فائزین میں سے ہو گیا، اس کی دنیا اور آخرت دونوں سنور گئیں. اور اگر اللہ کو ناراض کر لیا تو یہ دنیا کی چار روزہ زندگی ہے، یہ غریب کی بھی گزر جاتی ہے اور امیر کی بھی گزر جاتی ہے، وہ زندگی جو کبھی ختم نہیں ہونے والی، دوسری زندگی، آخری زندگی، اگر اس میں کوئی آدمی عذاب میں مبتلا ہو گیا تو وہ ہے صحیح معنوں میں بدبخت. اور ان لوگوں نے اپنی زبان سے یہ اقرار کیا، قالوا ربنا غلبت علینا شقوتنا، اے ہمارے رب ہم پر ہماری بدبختی، شقاوت غالب آ گئی. اور بدبختی وہاں کس چیز کو شمار کر رہے ہیں؟ کہ جو دنیا میں لذات اور شہوات میں مصروف تھے اور دولت کے نشے میں، پیسے کے زور میں، ہر طرح کی عیاشی، ہر طرح کی فحاشی، ہر طرح کی برائی میں مبتلا ہو جایا کرتے تھے، اسے ہی وہ اپنی بدبختی شمار کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اے اللہ ہم پر ہماری بدبختی غالب آ گئی تھی. وَكُنَّا قَوْمًا ضَالِّينَ، اور ہم گمراہ لوگ تھے، یعنی راہ ہدایت صراط مستقیم پر ہم نہیں تھے. ربنا اخرجنا منہا، اے اللہ ہمیں اس جہنم سے نکال دے، اے اللہ ہمیں اس جہنم سے نکال دے. فَإِنْ عُدْنَا فَإِنَّا ظَالِمُونَ،
अगर हम दोबारा इसी जैसे अमल की तरफ पलटें जैसा करके अब हम आए हैं, अगर ऐसा ही दोबारा करें तो हम बहुत बड़े जालिम होंगे। पिछले दर्स में ये तफसील मैंने जिक्र की थी, बाज़ दीगर मकामात पर भी वो भी आपके सामने पड़े थे कि अल्लाह के सामने ये मुख्तलिफ रंगों से मुतालबे करेंगे कि या अल्लाह हमें एक मरतबा दोबारा मौका दे, हम जो करते रहे वो नहीं करेंगे बल्कि तेरे अहकाम की ताबेदारी ताबे फरमानी करके आएँगे। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का कानून जो है वो अपनी जगह तय है कि जो एक मरतबा यहाँ से गया बस वो गया, उसके लिए वापसी जो है वो ममनू है। और जो जहन्नम में डाले जाएंगे अहले कुफर अहले शिर्क, उन लोगों की वापसी तो दूर की बात है, जहन्नम से खुरूज भी नहीं होगा क्योंकि उनके लिए खालिदीन का लफ्ज़ कुरान करीम में जा बजा आया है कि वो जहन्नम में दाखिल होंगे और फिर खालिदीन हमेशा के लिए। एक मुवहिद मुसलमान है जो चाहे कितना गुनाहगार क्यों ना हो, एक ना एक दिन सजाएं भुगत कर उसको अल्लाह निकाल देगा। लेकिन मुशरिक और काफिर वो खालिदन मुखल्लदन फिन्नार, हमेशा जहन्नम में रहेगा, उसे जहन्नम से निकलने का कोई रास्ता नहीं मिलेगा। तो ये महज उनका कहना है कि हम अगर दोबारा ऐसा करेंगे तो ये हो जाएगा वो हो जाएगा, बल्कि ये अभी करीब ही अल्फाज गुजरे हैं, हत्ता इज़ा जा अहदहुमुल मौत काला रब्बिरजिउन। मौत के वक्त आदमी को पता चल जाता है कि मैं अब क्या कहाँ पहुँचाया जाने वाला हूँ, अच्छी मौत और बुरी मौत, और इसके बाद कब्र के अंदर हालात, और उसके बाद महशर के वक्त हालात। ये सारे मौके ऐसे हैं कि अच्छे आदमी को अच्छा अंजाम नज़र आ जाएगा, बुरे को बुरा नज़र आ जाएगा। अल्लाह ने फरमाया कि ये मौत आते ही जब समझ जाएंगे कि हमारा ठिकाना कहाँ बनने जा रहा है, कहेंगे रब्बिरजिउन, ऐ अल्लाह हमें वापस लौटा, लअल्ली अअमलु सालिहन फीमा तरकतु, हो सकता है यानी मुझे वापस लौटा दे, मैं वो काम जो छोड़ दिया था नेकी करना सिरात मुस्तकीम पे चलना जो मैंने छोड़ रखा था मैं उसको इख्तियार करूँगा। कल्ला, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा, जो एक मरतबा यहाँ से गया उसने जो अमल का ज़माना है वो गुजार लिया। ये है दारुल अमल और अगला है दारुल जज़ा, वो दारुल जज़ा में पहुँच गया, अब उसके लिए वापसी नहीं है। इन्हा कलिमतुन हुवा काइलुहा, ये तो मैं एक बात है जो कर रहा है कि मुझे वापस भेज और मैं ये करूँगा वो करूँगा, अब वापस भेजने वाली कोई बात नहीं। और इन्हा कलिमतुन हुवा काइलुहा, ये महज एक कलमा है जो ज़बान से कहता है, ज़बान से कहता है, इसे अगर वापस भी भेजा जाए तो ये वही करेगा जो पहले करता हुआ आया है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि ये कहेंगे फ़ाइन उदना फ़ाइन्ना ज़ालिमून, अगर हम दोबारा पहले जैसा फ़ेल करने लगे तो फिर हम बहुत बड़े ज़ालिम होंगे। क़ालु रब्बना ग़लबत शिकवतु क़ालख़सऊ फ़ीहा, जब ये कहेंगे कि हम पर हमारी बदबख्ती गालब आ गई, हम गुमराह लोग थे, अल्लाह हमें इस जहन्नम से निकाल, हम दोबारा ऐसा नहीं करेंगे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाएंगे इख़सऊ फ़ीहा, इसी में जलील व ख़ार पड़े रहो। इख़सा, ये लफ्ज़ यहाँ से आप सुनते होंगे, अरबों में ये बड़ा मशहूर है, जब किसी को कहना हो ना दफ़ा हो और दूर हो, जो हमारे यहाँ कहते हैं तो अरब लोग कहते हैं इख़सा, इख़सा का माना जलील हो, दफ़ा हो, दूर हो। अल्लाह फरमाएगा इख़सा उफ़ीहा, इसी जहन्नम में पड़े रहो जलील व ख़ार, वला तुकल्लिमून, और मेरे साथ बात भी ना करो, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे बात करने से भी रोक देगा। इन्ना हुकाना फरीकुम मिन इबादी, मेरे बंदों में से एक जमात ऐसे लोगों की थी, यकूलूना रब्बना आमन्ना, जो कहते थे कि ऐ हमारे रब हम ईमान लाए, फ़ग़फ़िर लना वरहमना, हमें बख्श दे और हम पर रहम फरमा, वअंत खैरुर रहीमीन, और तू सबसे ज़्यादा रहम करने वाला है। यानी अल्लाह अपने बंदों की एक जमात की ये सिफतें बयान फरमा रहे हैं कि तुम इस वक्त जहन्नम में डाले गए हो तुम्हारे अपने करतूतों की वजह से, तुम्हारे अपने बद आमालियों की वजह से, और मेरे बंदों में से फरीक यानी एक जमात ऐसी थी जो ये कहते थे रब्बाना आमन्ना, ए हमारे रब हम ईमान लाए, फ़ग़फ़िर लना हमें बख्श दे, वरहमना हम पर रहम फरमा, वअंत खैरुर रहीमीन, और तू रहम करने वालों में से सबसे ज़्यादा रहम करने वाला मेहरबान है।
वो फरीक जब ये दुआएं करता था कि अल्लाह हमें बख्श दे, नेक अमल भी करता था, तो उस वक़्त दूसरे लोगों की क्या हालत होती थी? फ़त्तख़ज़्तुमूहुम सिख़रिया, आज तुम जहन्नम में इसलिए भी डाले गए हो कि तुम मेरे बंदों का मजाक उड़ाया करते थे। मेरे बंदे जो नेकी की राह पर चलते, नबी की सुन्नतों पर अमल करते, तुम लोग उनका मजाक उड़ाया करते थे। हत्ता अनसौकुम ज़िक्री, यहाँ तक कि उन्होंने तुम्हें मेरा ज़िक्र भी भुला दिया, तुम उनके मजाक करने में लगे रहे और मेरा ज़िक्र करना भूल गए। वकुन तुम मिनहुम तदहकून, और तुम उनका मजाक उड़ाते रहे। और ये बात देखें उस ज़माने के लोगों के लिए और आज के ज़माने के लोगों में भी ये बात बिल्कुल उसी तरह मौजूद है कि अगर कोई दीन के रास्ते पर चलना चाहता है तो उसका मजाक उड़ाने वाले कई सामने आ जाएंगे। अगर कोई आदमी दाढ़ी रख लेता है तो मजाक उड़ाएंगे। अगर कोई आदमी शादी ब्याह के मौका पर कुरान और सुन्नत के अहकाम के मुताबिक चलते हुए ये जो फालतू रस्में, हिंदुआना आदमते रस्में पाई जाती हैं, उनसे पीछे हटता है तो मजाक उड़ाएंगे। ये पैसे खर्च करने का वक्त आया तब ये वहाबी बन गए हैं, ये इस रंग की बातें सुनाएंगे, अगले आदमी को मजाक में उड़ाएंगे। अल्लाह ने फरमाया कि ये मजाक करते करते बिल आखिर मुझे तुम भूल गए और आज तुम्हें यहाँ इस जगह पे फेंकना पड़ा। तो फरमाया कि ये मजाक उड़ाते, फत्तख़ज़्तुमूहुम सिख़रिया, तुमने ठठा मजाक बना लिया उन लोगों का। शादी ब्याह है, मरना है, हमारे यहाँ बहुत सारे रस्म और रवाज ऐसे हैं कि जो हिंदुओं से लिए गए और मुसलमानों में आ गए। आज हमारी शादी ब्याह में देखें क्या क्या कुछ होता है। शादी एक बिल्कुल सादा सा अमल, सादा सा एक तकरीब है, निकाह पढ़ें और लड़के वाले लड़का अपना वलीमा करें। आज निकाह से पहले भी शादी जितने अखराजात हो जाते हैं, ये आज मेहंदी है, आज फलां है, आज फलां है, और शादी पे आके फिर मुसलमानी लोग भूल ही जाते हैं कि हम मुसलमान हैं, हमें क्या करना है। वो सारी रस्में जो पहले हिंदुओं में हुआ करती थी, आजकल वो सारी मुसलमानों में आ चुकी हैं। और जो नहीं करता, वो पैसा भी उसके पास है लेकिन वो सुन्नत के ख़िलाफ़ समझते हुए, हिंदुआना ईसाइयाना गैर मुसलमानों की रस्में समझते हुए वो उनको नहीं लेता, उसका मजाक उड़ाएंगे कि ये पैसे बचाने के चक्कर में। मरने पर जो हमारे यहाँ कुल शरीफ, साता, दसवां, चहलम, ये चीज़ें होती हैं, और आप यकीनन ज़ाहिर है कि कोई ना कोई किसी ना किसी का अजीज़ फौत होता है, आप असल माहौल में देखते होंगे कि कई तरह की बातें होंगी। अब पैसे खर्च करने का मौका आया है तो ये वहाबी बन बैठे हैं, ये हुआ है, लोगों के पास जाके खा के आ जाते हैं। कुछ हमारे लोग भी ज़रा नरम दिल होते हैं, नरम दिल तो नहीं कहना चाहिए, दीन के एतबार से मुदाहनत होती है कि लोगों के चहलम में, दसवें में, साते में, सब में जा रहे हैं, आ रहे हैं, वहाँ से खाने बिरयानियाँ खा के आ जाते हैं, अपने घर में ये नहीं करते तो उनको मौका मिल जाता है। अगर ये नाजायज़ था तो हमारे घर में क्यों खाया? अब वहाँ देख के इनसे रहा नहीं जाता, वहाँ जुड़ जाते हैं। अब उनका मजाक उड़ाने का हक बन गया कि अगर नाजायज़ था तो हमारे यहाँ क्यों आए, और अगर वहाँ खा लिया था तो आज खिलाओ हमें भी। तो ये तरह तरह के मजाक उड़ाने वालों का अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अंजाम बताया है कि तुम लोग मेरे बंदों का मजाक उड़ाते रहे, हत्ता कि उन्होंने तुम्हें मेरा ज़िक्र भुला दिया, यानी मजाक में तुम इतने खो गए कि मुझे याद ही नहीं रखा। वकुन तुम इन्हम तज़हकून, और तुम उन पर हंसते थे। इन्नी जज़ैतुहुमुल यौमा बिमा सबरू, उन्होंने तुम्हारे मजाक का मजाक पर सब्र किया, तुम्हारी तरह तरह की बातों पर उन्होंने सब्र और हिम्मत से काम लिया, आज मैंने उन्हें उसी का बदला दिया है। वो सही राह पर चलते थे, तुम उनका मजाक उड़ाते थे, और वो उसी पर कायम रहते थे चाहे दुनिया मजाक उड़ाती रहे। बिला खौफ लौमत अलाइम, लोग क्या कहेंगे, ज़माना क्या कहेगा, महल्ले वाले क्या कहेंगे, इसकी परवाह किए बगैर वो मुसलसल लोगों का मजाक भी बर्दाश्त करते रहे, दुनिया की बातें भी बर्दाश्त की, लेकिन उन्होंने दीन का दामन हाथ से नहीं छोड़ा। जब दीन का दामन हाथ से नहीं छोड़ा तो अल्लाह फरमा रहे हैं उनके इसी सब्र का हमने उन्हें बदला दिया है कि आज हम उन्हें जन्नत की नेमतों से फ़ायज़ो मराम करेंगे। अन्नहुम हुमुल फ़ाइज़ून, यही वो लोग हैं जो कि कामयाब होने वाले हैं।
फौज व फलाह इनका मुकद्दर बनी है। और फौज जैसा मैंने पहले जिक्र किया, फौज या फलाह कामयाबी ये नहीं कि आदमी के पास पैसा बहुत हो। कुछ लोग ये समझते हैं कि अगर अल्लाह हमसे राज़ी ना होता तो हमें इतनी दौलत क्यों देता। दौलत उसने दी है, इसका मतलब हमारा रब हमसे राज़ी है। इसका माना यह हुआ कि जो गरीब आदमी है माली तौर पर उनसे कमज़ोर हैं, अल्लाह उनसे नाराज़ है ना उज़बिल्ला। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सआदत दुनिया की और सआदत आखरत की उसका मेयार दौलत को नहीं बनाया। दौलत तो काफ़रों के पास बहुत है, दौलतमंद तो काफ़र बहुत हैं, तो क्या अल्लाह उनसे हमसे भी ज़्यादा राज़ी होगा? हमारे मुसलमान दौलतमंदों से बड़े दौलतमंद काफ़र हैं। अगर दौलत मेयार सआदत हो, अगर दौलत अल्लाह की रज़ा का मेयार हो, तो दौलत काफरों के पास मुशरिकों के पास बहुत है। ये तो दुनिया की छोटी सी एक मोहलत है जिसमें अल्लाह ने फरमाया मता दुनिया, ये दुनिया का मालो असबाब है, मता दुनिया कलील, थोड़ा सा 70 साल 100 साल कितना कुछ जी लेगा और इस मुद्दत में कितनी अयाशी कर लेगा। जैसे ही यहाँ से दाना पानी ख़त्म हुआ, उस ज़िंदगी तरफ मुंतकिल हो जाएगा जिसका कोई इंतहा, कोई एंड नहीं है, हमेशा रहने वाली ज़िंदगी। अब हमेशा रहने वाली ज़िंदगी पर 100 साल या 125 साल कुर्बान कर दिया इसने, अयाशी में गुजार लिया। नतीजा ये होगा कि ये अयाशी इन लोगों के लिए बदबख्ती का बायस बन जाएगी जो आखिर में जाके देखेंगे। ये नहीं है कि जिसके पास दौलत बहुत है वो समझता है कि मेरे पास मुझ पर मेरा रब राज़ी है। जिन पर रब राज़ी है उनकी आखरत अच्छी है। दुनिया में रूखा सूखा खा के भी गुजारा करते रहे, और आपके सामने सहाबा किराम की ज़िंदगियाँ मौजूद हैं, दोपहर का खाना खाया, शाम का नहीं है, और उन्हें परवाह भी नहीं है कि शाम का नहीं है तो अल्लाह देगा, जिसने पैदा किया है रोज़ी देगा, और अल्लाह रोज़ी देता रहा। सहाबा किराम भूख से, आपको पूरी तारीख छान के देख लें, भूख से कोई सहाबी मर गया हो ऐसा कभी नहीं हुआ। भूख से निडाल हुए, और सिर्फ सहाबी नहीं, खुद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निडाल हुए। ग़ज़वा खंदक के मौका पर सहाबी को भूख ने लाचार किया, पेट पे एक पत्थर बांधा और ऊपर रबता लगाया कि ज़रा मैदा जो है बंद रहेगा, मजबूत रहेगा, भूख सताएगी नहीं। और परेशानी को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने रख दिया कि या रसूल अल्लाह मुझे भूख ने इतना परेशान किया हुआ है। कपड़ा उठाया तो देखा कि पत्थर बांधा हुआ है। अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने सहाबी की इस तकलीफ़ को देखकर तकलीफ़ यकीनन पहुंची, और उसका अजाला करने के लिए आपने अपना कपड़ा उठाया तो देखा कि 3 सिलें ऊपर नीचे बांधी हुई हैं। सहाबी के 1 हैं और नबी के 3 हैं, यानी आपको उससे भी ज़्यादा भूख ने सताया हुआ था। लेकिन किसी सहाबी की कभी आप नहीं सुनेंगे कि मौत भूख से हो गई। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उन्हें सब्र दिया हुआ था। खंदक खोद रहे हैं, काम कर रहे हैं, और भूख का ही आलम है। वो मुसलमान थे कि भूख इस हद तक सता रही है लेकिन काम नहीं छोड़ा, जिस काम में लगे हुए हैं लगे हुए हैं। तो ये माना नहीं है कि किसी के पास दौलत कम है तो अल्लाह उसे नाराज़ है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़्यादा खुश अल्लाह कैसे होगा, लेकिन दौलत की कमी थी, इसमें कोई शक वाली बात नहीं। और जब दौलत ज़्यादा आने का वक्त आया तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दौलत को अपने घर में टिकने नहीं दिया। जितने ख़जाने आए सब सहाबा में तकसीम कर दिए, बैतुल माल में डाल दिए। और आपको मालूम है एक वाक़ा ऐसा भी पेश आया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने असर की नमाज पढ़ी, सलाम फेरा और निकल गए, फौरी तौर पर मस्जिद निकल के घर गए। सहाबा किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम को मालूम था कि आपकी आदत मुबारक ऐसे नहीं है कि इस तरह सलाम फेर के भागें। हमारे यहाँ तो आदि होते हैं ना लोग, सलाम फेरा, लोगों की गर्दनें फलांगते हुए बाहर निकल गए। बहुत ज़रूरी काम से ये बाहर निकले हैं, दरवाजे से बाहर निकल के सिगरेट सुलगा लिया और खड़े हैं यहाँ। ये बहुत ज़रूरी काम था इनका, ये नहीं कि कोई बड़ी मजबूरी के लिए निकले हैं, सिगरेट पीने के लिए लोगों के आगे से ऊपर से निकलते हुए पार जा रहे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा किराम के पास बैठा करते, बातें करते, मसाइल सुनते, बयान फरमाते। उस दिन आप बहुत तेज़ी से निकल गए तो किसी ने पूछा या रसूल अल्लाह, फरमाया मैं असर से पहले मेरे पास कुछ माल आया था और मुझे वो तकसीम करना भूल गया। मुझे याद आया तो मैंने फिर ये ताखीर करना मुनासिब नहीं समझा, लिहाजा सलाम फ़र्ज़ पड़े सलाम फेरा, मैं फ़ौरन घर भागा और जाके मैंने वो माल अल्लाह की राह में तकसीम कर दिया।
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مال آیا، لیکن یہ مال کب آیا؟ مدینہ کے زمانے میں. پہلے 13 سال جو ہیں مکہ مکرمہ والے، اس میں مال کی کمی تھی. حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کا مال تھا اور وہ بھی آپ نے استعمال کیا، ظاہر ہے کہ کتنا عرصہ رہتا. اس کے بعد تنگی ترشی میں وقت گزرتا رہا. جو کی روٹی، بہترین خس خسی روٹی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری زندگی نہیں کھائی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اہلیہ محترمہ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری عمر کبھی پیٹ بھر کے خستہ روٹی نہیں کھائی. جو کی روٹی روکھی سوکھی کھاتے تھے، خستہ روٹی، جیسے ہم کہتے ہیں نا جی یہ پراٹھا ہو تو ذرا کڑک ہو، کھائیں تو ٹک ٹک کی آواز آئے، دانتوں والے تو یہ مزے لیتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری عمر کبھی آٹے کی خستہ روٹی نہیں کھائی. جو ہے سادہ روٹی ہے، خشک روٹی ہے، کسی بھی طرح، لیکن پوری بنی نوع انسان کے سردار ہیں. قیامت کے دن سب کے سردار ہوں گے، دنیا میں سب کے سردار رہے، جنت کا دروازہ آپ کے حکم سے کھلے گا. سب سے پہلے جنت کا دروازہ صرف آپ کے لیے کھلے گا. اتنا مقام اور دولت کے حساب سے آپ کے پاس کچھ بھی نہیں تھا. دولت معیار سعادت نہیں ہے، معیار سعادت ہے اللہ رب العزت کی طرف سے کامیابی. اور وہ فرمایا انہم ہم الفائزون، یہ ہے وہ فریق جن کا لوگ مذاق اڑاتے رہے اور آج یہ کامیاب ہیں. فائزون یعنی کامیاب ہیں. کامیابی کیا ہے؟ اللہ کی رضا، دولت نہیں، اللہ کی رضا کامیابی ہے. قال کم لبستم فی الارض عدد سنین، اللہ رب العزت پوچھتے ہیں ان جہنمیوں سے کہ تم دنیا میں کتنا عرصہ رہے ہو؟ ابھی عرصہ محشر میں ہیں، بتاؤ تم دنیا میں کتنا عرصہ گزار کے آئے ہو؟ عدد سنین یعنی کتنے سال تم دنیا میں رہے ہو. اب ان کا حال ایسا ہو چکا ہے، منظر دیکھ دیکھ کر، وحشتناک منظر اور اوسا خطا ہو رہے ہیں. کہتے ہیں قالو لبثنا یومن او بعض یوم، یا اللہ ایک دن ہو سکتا ہے یا دن بھی پورا نہیں، ہم جو دنیا میں رہ کے آئے ہیں یا ایک دن، یا ایک دن سے بھی تھوڑا کم وقت ہے جو ہم دنیا میں گزار کے آئے ہیں. یہاں 100 سال زندہ رہا، مزے اڑاتا رہا، 125 سال زندہ رہا، 70 سال رہ کے گیا. 60-70 تو عام ہے نا، 60-70 تو عام ہے، اس سے آگے کم ہی لوگ جاتے ہیں، لیکن اتنا عرصہ ہے. وہ کہہ رہا ہے کہ ایک دن یا ایک دن سے بھی کچھ کم زندہ رہے ہیں، کیونکہ اب اس نے جو سامنے دیکھ لیا نا حالات، ان حالات کو دیکھ کر اسے پتہ چل رہا ہے کہ میں تو دنیا میں کچھ رہا ہی نہیں. فاسأل العادین، چاہے تم گنتی کرنے والوں سے پوچھ لو. اللہ کو یہ کہہ رہے ہیں کہ گنتی کرنے والے سے پوچھ لو. گنتی کرنے والے کون ہیں؟ جو گنتی کر رہے ہیں، اللہ کے فرشتے حساب کتاب سارا اپ ڈیٹ رکھے ہوئے ہیں. بندہ کہہ رہا ہے کہ ان گنتی کرنے والوں سے، یا اللہ پوچھ کے دیکھ لا، ہم تو ایک دن یا ایک دن کا کچھ حصہ دنیا میں رہ کے آئے. اللہ رب العزت فرمائیں گے قال ان لبثتم الا قلیلا، صحیح بات یہ ہے کہ تم تھوڑا ہی عرصہ رہے ہو، یعنی آگے والی زندگی کے مقابلے میں کوئی خاص عرصہ تو نہیں تھا، لیکن اتنا عرصہ. لو انکم کنتم تعلمون، کاش کہ تمہیں اس بات کا اس وقت پتہ چل جاتا کہ ہمیں یہاں تھوڑا ہی عرصہ رہنا ہے. اگر تھوڑا عرصہ رہنا ہے اور تھوڑے عرصے میں تم نے کچھ کر لیا ہوتا، کوئی نیک عمل سر انجام دے لیا ہوتا، تو آج کے اس زمانے میں تمہیں کچھ اچھا بدلہ مل جاتا. قالا ان لبثتم الا قلیلا، تم نے واقعی بہت تھوڑا وقت گزارا ہے. لو انکم کنتم تعلمون، تمہیں اگر یہ بات پہلے معلوم ہو جاتی تو یہ اچھا ہوتا. افا حسبتم انما خلقناکم عبثا، کیا تمہارا گمان یہ ہے کہ ہم نے تمہیں ایسے ہی پیدا کر دیا تھا، تمہیں ایسے دنیا میں بھیج دیا تھا کہ جاؤ جیسے چاہے کر کے آؤ، تمہاری کوئی لغام نہیں، کوئی زمام و ختام نہیں، تمہیں کوئی پوچھنے والا نہیں، تمہیں پیدا کیا بیکار نہیں. اللہ رب العزت کی تو شان کے خلاف ہے کہ کوئی بیکار کام کرے، اللہ رب العزت کی عظمت کے منافی ہے کہ کوئی لا یعنی اور بیکار کام سر انجام دے. فرمایا اف حسب تم انما خلقنا کم عبثن، عبث لفظ تو مشہور ہے نا، اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے کہ میں کوئی عبث کام نہیں کر رہا، یعنی فالتو کام نہیں کر رہا، ہم نے تمہیں بیکار اور فالتو پیدا نہیں کیا تھا.
وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ، اور یہ کہ تمہیں ہماری طرف پلٹ کر نہیں آنا، تم دنیا میں گئے تم نے دنیا کو اس انداز سے گزارا کہ جیسے یہیں کے ہیں اور بس، ہمیں کہیں نہیں جانا، جبکہ تمہیں جس نے دنیا میں بھیجا تھا اس نے تمہیں واپس آنے کا بتا رکھا تھا کہ تمہیں مرنا ہے، ایک دن ہمارے پاس پلٹ کے آنا ہے. فَتَعَالَ اللَّهُ الْمَلِكُ الْحَقُّ، بہت ہی بلندیوں والا ہے اللہ جو حقیقی بادشاہ ہے. الملک الحق حقیقی بادشاہ ہے، وہ بہت ہی بلند و بالا ہے. لا الہ الا ہو، اس کے سوا کوئی معبود برحق نہیں ہے. رب العرش الکریم، وہ عرش کریم کا مالک ہے. عرش کی صفت اللہ رب العزت نے کریم بیان فرمائی کہ عرش کریم کا مالک ہے، یعنی عرش سے اللہ کی رحمتیں نازل ہوتی ہیں، اللہ کا فضل و کرم نازل ہوتا ہے، اللہ اس عرش کریم کا مالک ہے. وَمَنْ يَدْعُ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ، اور جو شخص اللہ کے ساتھ کسی دوسرے کو بھی معبود مانتا ہے، لا برہان لہ بہی، اور اس کے پاس اس کی کوئی دلیل نہیں ہے کہ یہ بھی معبود ہو سکتا ہے. اب دلیل کیا ہوگی؟ بنائے اس کائنات کو اللہ، چلائے کائنات کو اللہ، اور ہم اپنے ہاتھ سے ایک پتھر کا بت بنا کے دیوار کے ساتھ کھڑا کر دیں، اس کی عبادت کرنا شروع کر دیں، اس کے بعد دلیل کیا ہو سکتی ہے کہ یہ اس لائق ہے کہ اس کو پوجا جائے، اس سے مانگا جائے؟ پتھر کو چھوڑ دیں، وہ ہندوؤں کا ہے، ہمارے مسلمانوں کی عادت دیکھ لیں کہ اپنے ہاتھوں سے اٹھا کے میت کو زمین میں رکھا، اور جیسے ہی زمین کے اندر رکھ کے اس کے اوپر مٹی ڈال دی، اوپر چونا لگایا، سیمنٹ لگایا، تھوڑی سی اچھی صاف ستھری جگہ بنا دی، اور اب اس نے ساری دنیا کے کام کرنا شروع کر دیا. ابھی پچھلے سے پچھلے جمعے میں ذکر کر رہا تھا کہ تھوڑا پہلے کا منظر دیکھیں اس ولی اللہ کا، مان لیتے ہیں کہ ولی اللہ ہی تھا، ہم نہیں کہتے کہ کوئی برا آدمی تھا، ولی اللہ ہی تھا. اس ولی اللہ کو آپ نے خود نہلایا، اس کے کپڑے اتارے، اس کو جب تک دنیا میں رہا آخری ایام میں باتھ روم میں اٹھا کے تم لے کے جاتے رہے، اس کا بول و براز تم دھوتے رہے، اور بالآخر نہلا دلا کے کفن پہنا کے اپنے کندھوں پہ اٹھا کے قبر کے کنارے تم نے رکھا، کنارے سے اٹھا کے اسے لحد میں تم نے اتارا، اوپر مٹی تم نے ڈالی، اب تک وہ کچھ نہیں کر سکتا. اور جیسے ہی اس کے اوپر آپ نے تھوڑی سی عمارت تعمیر کر لی، ساری دنیا کے کام اس نے کرنا شروع کر دیے. اتنا احمقانہ رویہ بھی کہیں ہو سکتا ہے کہ جو زندہ تھا وہ اپنا کچھ نہیں کر سکتا تھا، مر گیا لوگوں کا بھی کرنا شروع کر دی. یعنی یہ عجیب سی ایک حرکت ہے ہمارے مسلمانوں میں. اللہ نے فرمایا لا برہان لہ بہی، معبود غیر اللہ کے سوا جن کو مانتے ہیں کوئی دلیل نہیں ہے ان کے پاس اس بات کی. فَإِنَّمَا حِسَابُهُ عِنْدَ رَبِّ، ایسا کرنے والوں کا حساب ان کے رب کے پاس، یعنی کر لیں جو کرنا ہے، میرے ساتھ اگر یہ مشرک بناتے ہیں بنا لیں، ان کا حساب میرے پاس ہے. کیا معنی؟ میرے پاس آئیں گے تو میں پھر ان سے نپٹ لوں گا. اِنَّهُ لَا يُفْلِحُ الْكَافِرُونَ، بے شک کافر فلاح نہیں پائیں گے، کافروں کے لیے فوز و فلاح اور کامیابی نہیں ہے. وَقُرْ رَبِّ اغْفِرْ وَرْحَمْ، اور کہہ دیجئے کہ اے ہمارے رب ہمیں بخش لے اور ہم پر رحم فرما. وَأَنْتَ خَيْرُ الرَّاحِمِينَ، اور تو بہت ہی رحم کرنے والا، تمام رحم کرنے والوں سے زیادہ مہربان ہے. اللہ رب العزت ہمیں قرآن کریم پڑھنے، سننے، سمجھنے اور اس کے احکام پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یہاں سورۃ المومنون جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے، اور آگے سورۃ النور شروع ہوگی انشاءاللہ اگلے درس سے. یہ جو آخری چار آیتیں ہیں، افحسبتم انما خلقناکم عبثا، یہ بہت ہی اسپیشل آیات ہیں. بہت ساری آیات قرآن کریم میں ہیں بہت اسپیشل. عموماً جو لوگ جن بھوت نکالتے ہیں ان کے اپنے تجربات میں یہ بات ثابت ہے کہ یہ آیات پڑھنے سے جن بہت بھدکتا اور بھاگتا ہے، کیونکہ اس میں الفاظ ہم تو کچھ شاید سمجھ نہیں پاتے، اور جو جن ہیں لگتا ہے کہ یا تو ہم سے زیادہ بہتر وہ سمجھتے ہیں، اور اگر زیادہ بہتر سمجھتے نہیں تو کم از کم ان پر قرآن اتنا زیادہ اثر کرتا ہے کہ جب یہ کہا جاتا ہے افحسبتم انما خلقناکم عبثا، اللہ کہہ رہا ہے کیا سمجھتے ہو کہ ہم نے تمہیں بیکار ہی دنیا میں بھیجا تھا، تو وہ چھوڑ کے وہاں سے
निकल जाते हैं, भाग जाते हैं। लिहाजा ये आयत अगर याद कर लें अच्छा है, इनका मौका ब मौका विर्द किया करें, तलावत किया करें, ताकि जिन्नात और भूत जितने भी हैं और साथ ही हमारे लोगों के जो तावीज़ गंडे हैं, इंशाल्लाह उनसे अल्लाह हिफाजत फरमाएगा। आखिरी दो सूरतें मुअव्वज़तैन हैं, आयतुल कुर्सी है, सूरत बकरा की पहली पाँच आयात हैं, और ये सूरतुल मोमिनून की आखिरी चार आयत और सूरतुल हशर की आखिरी चार आयत। हुवल्लाहुल्लज़ी लाइलाहा इल्लाहु अलिमुल ग़ैबि वश्शहादा हुवर्रहमानुर्रहीम हुवल्लाहुल्लज़ी लाइलाहा इल्लाहु अलमलिकुल क़ुद्दूसुस सलामुल मोमिनुल मुहैमिनुल अज़ीज़ुल जब्बार। बहुत सारे अल्लाह के अस्माए हुस्ना वहाँ हैं। सूरतुल हशर की आखिरी चार आयत वो भी यहाँ अगर शामिल कर लें तो ये आपका पूरा बेहतरीन विर्द बन जाएगा कि जिन आपके करीब इंशाल्लाह नहीं आएगा। सूरतुल बकरा की आखिरी दो आयतें भी शामिल करें, आमनर रसूलु बिमा उन्ज़िला इलैह। तो ये सूरतुल फातिहा, सूरतुल बकरा की पहली पांच आयतें, सूरतुल बकरा की आयत नंबर 255 आयतुल कुर्सी, और सूरतुल बकरा की आखिरी दो आयतें, और ये सूरतुल मोमिनून की चार आयतें, सूरतुल हशर की चार आयतें। ये छः जगहें ख़ास तौर पर इस काम के लिए अहले इल्म के यहाँ बड़ी मुजर्रब हैं कि जिन भूत और तवीज़ गंडे के लिए बहुत मौसर हैं। अल्लाह ताला तमाम मुसलमानों को जिन भूत के और तवीज़ गंडों के शर से महफूज रखे। आज आप जानते हैं कि दुनिया में ये बहुत सारा सिलसिला चला हुआ है, कुछ लोगों ने तो दुकानदारियाँ खोल रखी हैं, इसी खाते में दुकानदारियाँ चल रही हैं। जिसे ज़रा तकलीफ हुई कहा कि तुम्हें कुछ ने किया हुआ, किया हुआ कुछ भी नहीं है, लेकिन उसने अपना गाख बना लिया। अब आओ, हफ्ते बाद आओ, 10 दिन बाद आओ, कुछ ले के आओ, कुछ ले के जाओ। ये कारोबारी लोगों से भी बचें। आपके पास कुरान मौजूद है, अल्लाह ताला तौफीक दे, घर में सूरतुल बकरा पढ़ते रहा करें। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, जिस घर में सूरतुल बकरा और सूरत आले इमरान पढ़ी जाया करती रहे, जिन भूत उसके करीब भी नहीं फटकता। अब जब हमारे घरों में हर वक्त फिल्में चलेंगी, ड्रामे चलेंगे, तो जिन भूत के लिए तो रास्ते हमने खुद खोले हैं। और कुछ हमारे घरों में जिन्नों के रास्ते हमारे बेडरूम तक चले गए हैं। पहले लोग बोलो बराज के लिए बाहर जाया करते थे, फिर आहिस्ता आहिस्ता घर के साथ बनना शुरू हुए। अब साथ वाली जगह तो है नहीं, वो तो पड़ोसियों की जगह है। घर की अंदर साइड में बाथरूम आ गए, लैट्रीन आ गई। अब अटैच बाथ आ गया कि आपके बेडरूम से पाँव नीचे रखें, दूसरा पाँव बाथरूम में। तो जिनको हमने बाथरूम में ला के अपने बेडरूम का रास्ता दिखा दिया ना, ऐसे में बहुत ज़रूरी है कि घरों में सूरतुल बकरा और आले इमरान पढ़ते रहा करें, मुअव्वज़तैन पढ़ते रहा करें, आयतुल कुर्सी पढ़ते रहा करें। क्योंकि हालात ने हमें इस जगह पहुंचा दिया है कि हमने जिन्नों को रास्ता दे दिया अपने घर का, जो शरअन मुनासिब नहीं था, लेकिन हालात ने यहाँ पर ला खड़ा किया है। तो हमें उसका इलाज भी तो सोचना चाहिए ना। ये नहीं है कि मजबूरी है, बन गए हैं, अब इलाज भी रखो। कुरान करीम पढ़ो घरों में बकसरत, और ये ख़ास तौर पर चार पांच जगह जो हैं ये ज़रूर पढ़ा करें। बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिही व सहबिही अजमाइन व मन तबिअहुम बि एहसान इला यौमिद्दीन अम्मा बाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अन अब्दुल्लाह इब्ने अम्र रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम قال وقت الظهر اذا زالت الشمس وكان ظل الرجل كطوله ما لم يحضر العصر ووقت العصر ما لم تسفر الشمس ووقت صلاة المغرب ما لم يغب الشفق ووقت صلاة العشاء الى نصف الليل الاوسط ووقت صلاة الصبح من طلوع الفجر ما لم تطلع الشمس। हदीस के अल्फाज से आपको अंदाज़ा तो हो गया होगा कि इस हदीस में क्या है, इस नमाज का वक्त कब शुरू होता है, कब ख़त्म होता है, इस नमाज का वक्त कब शुरू होता है, कब ख़त्म होता है। यहाँ किताबु सलात शुरू हुई है। ये पहले जो थी वो किताबु तहारत थी, तहारत के मसाइल, हैज़, निफास, इस्तेहाज़ा, गुसल, तयम्मम, वुज़ू, उन सब के मसाइल जो हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह पिछले सफ़ात में पूरे हो गए। अब तहारत के बाद दूसरा मरहला आता है नमाज का, कि नमाज जो है वो कैसे हैं, और नमाज से भी पहले नमाज के औकात, क्योंकि नमाज के औकात मालूम होंगे तो नमाज पढ़ेंगे। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया है
कि नमाज़ें उसके मकर्रा औकात पर फ़र्ज़ हैं। इन सलात कानत अलल मोमिनीना किताब मौकूता, नमाज मोमिनों पर मुकर्रा वक्त में, ये नहीं कि जब चाहे नमाज़ पढ़ लें। नमाज़ें पाँच हैं, उनके मकर्रा औकात में उनको अदा करना ज़रूरी है। तो जब हमें नमाज के औकात का पता नहीं होगा, मकर्रा वक्त क्या है, जब चाहें पढ़ेंगे तो वो नमाज नहीं होगी। जोहर की नमाज सूरज के सर से ढल जाने पर है, और अगर कोई आदमी कहता है कि मैं तो 11:30-12 बजे मसरूफ़ होंगे, मैं 11 बजे पढ़ लेता हूँ, क्या फ़र्क है 10-15 मिनट का। वो चाहे उस वक्त 10 रकतों की बजाय 50 रकतें पढ़े, उसकी कोई रकत कबूल नहीं की जाएगी, ना नफल ना फ़र्ज़, क्योंकि उसने फ़र्ज़ समझ कर उस वक़्त ये रकतें अदा की हैं और नमाज का वक्त दाखिल ही नहीं हुआ। आधी रात को फजर पढ़ना चाहेगा, उसकी नमाज नहीं होगी। इसी तरह अभी सिर्फ 15 मिनट सूरज बाकी है और मगरब पढ़ना चाहेगा, उसकी नमाज नहीं होगी, क्योंकि अल्लाह ने फरमाया इन सलाता कानत अलल मोमिनीना किताब मौकूता, नमाज मोमिनों पर मकर्रा औकात में फ़र्ज़। जब तक मकर्रा वक्त नहीं आएगा, नमाज नहीं होगी। और जब हमें मकर्रा औकात का पता नहीं होगा तो फिर क्या करें। लिहाजा हाफिज़ इब्न अज़ीज़ कलानी रहमतुल्लाह अलैह ने किताब तहारत के बाद दूसरी किताब शुरू की, किताब सलाह, और उसमें सबसे पहले बाबुल मवाक़ीत यानी औकात नमाज़ों के क्या हैं, नमाज पंजगाना के औकात क्या हैं। इस सिलसिला में पहली हदीस हज़रत अब्दुल्ला बिन अमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा की है। ये दोनों सहाबी हैं, अब्दुल्ला भी और अमर भी, और इनका सहाबी पहले अब्दुल्ला सहाबी का दादा और दूसरे सहाबी अमर का वालिद वो है अल आस, आस अस्सहमी, और ये इंतहाई बदबख्त तरीन इंसान था, जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत अज़ीज़तें दिया करता था, आपकी हजो करता, आपके ख़िलाफ़ बदज़बानी करता, और गुस्ताखान रसूल की जो लिस्ट है उसमें इसका स्पेशल नाम आता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के करने देखें, बाप इतना गलत, इतना गुस्ताख रसूल है, और बेटा सहाबी हो गया, और आगे पोता भी सहाबी है, अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस वाइल अमर बिन आस बिन वाइल अशहमी, यानी वो आगे का सिलसिला उसका। तो ये दोनों बाप बेटा सहाबी हैं। कहते हैं हज़रत अब्दुल्ला कहते हैं, काला नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वक्त ज़ुहर इज़ा ज़ालत शम्स, ज़ुहर का वक्त तब है जब सर से सूरज ढल जाए, ज़ालत ज़ायल हो जाए यानी ज़वाल हो गया ना, जब सूरज को ज़वाल हो जाए, सर के ऊपर रहेगा तो ये ज़वाल नहीं है, जब सर से ढल जाएगा तो ज़वाल शुरू हो गया। ढलने को ज़वाल कहते हैं ना, हमारी उम्र जब ढलने लगती है तो ज़वाल उम्र को शुरू हो जाता है, कहते हैं डेढ़ उम्र को पहुँच गया, अब बस आगे का हिस्सा थोड़ा रह गया, आदमी बुढ़ापे की तरफ बढ़ने लगे तो कहेंगे अब असर हो गई हमारी, या पीछे देखें कितना टाइम बचता है, मुख्तलिफ़ किस्म के कलिमात कहे जाते हैं। ज़वाल का माना होता है ओज सरैया, ऊँची बुलंदी से किसी एक तरफ ढल जाना। अब सूरज मशरक से आ रहा है, वो तो मगरब को ढलेगा, मशरक से तो ऊपर चढ़ रहा है, मगरब को ढलना शुरू होगा। तो फरमाया कि जहर का वक्त है जब सूरज सर से ढल जाए, कोई फिक्स टाइम नहीं बताया कि 11 बजे ढलेगा 12 बजे, क्योंकि मुख्तलिफ इलाकों में मुख्तलिफ तरीक़ों से मुख्तलिफ अवकात में सूरज सर से ढलता है, मुतलकन टाइम बताया जो सारी दुनिया में चलेगा। जब सूरज सर से ढल गए, जहर का वक्त हो गया। वकान दिल रजुल कतूल ही, और ये कब तक रहेगा, जब बंदे का साया उसके तूल के बराबर हो जाए। मिसाल के तौर पर एक आदमी का कद 6 फुट है, सर से सूरज ढल गया यानी थोड़ा सा साया आदमी का बन गया, एक फे होता है जो बिल्कुल ममूली सा होता है, सूरज सर के ऊपर है लेकिन फिर भी वो थोड़ा सा रहता है, उस फे के बाद चंद मिनट में ही साए का हिस्सा नज़र आना शुरू हो जाता है। अब यहाँ से जोहर का वक्त शुरू हो गया और कब तक रहेगा, जब तक ये साया 6 फुट ना हो जाए। अब 6 फुट वाले आदमी के, एक आदमी 5 फुट का है तो उसका साया 5 फुट होगा, और एक आदमी 7 फुट का है उसका साया 7 फुट होगा,
किसी भी चीज़ का साया जब उतना हो जाए तो तब तक असर का वक्त है। आइमा में से तीन आइमा, इमाम मालिक, इमाम शाफई और इमाम अहमद हम्बल रहमतुल्लाह अलैहिमा, तीनों का मसलक यही है जो सही मुस्लिम की इस हदीस के मुताबिक है कि आदमी का साया जब तक उसके बराबर ना हो जाए जहर का वक्त रहेगा, उसके बाद असर शुरू हो जाएगी। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह, अल्लाह आलम किस वजह से, वो इस राय के कायल हैं कि जब तक आदमी का साया दो मिसल ना हो जाए, यानी 6 फुट का आदमी है तो 12 फुट साया हो जाए तब तक जहर रहेगी। जबकि उनकी इस बात को उनके अपने दोनों शागिर्द भी नहीं मान रहे, बल्कि तीनों शागिर्द इमाम अबू यूसुफ, इमाम मोहम्मद और तीसरे इमाम जुफर हैं, तीनों में से कोई भी इस बात को नहीं मानता। वो तीनों सारे जमहूर मुहद्दिसीन, जमहूर उलमा उम्मत के साथ हैं कि एक मिसल साया हो जाएगा तो जहर का वक्त ख़त्म हो जाएगा, आगे असर का वक्त शुरू हो जाएगा। लेकिन इमाम साहब के मसाइल आपके इलम में है कि बहुत सारे मसाइल हैं जो हदीस रसूल या सही अहदीस को फॉलो नहीं करते, बल्कि थोड़े से उनमें टकराव रहता है। वक्तुल असर मालम तस्फर शम्स, किसी चीज़ का साया उसके बराबर हो जाने के बाद असर का वक्त शुरू हो गया, और ये कब तक रहेगा? मालम तस्फर शम्स, जब तक कि सूरज पीला ना हो जाए। सूरज जब तक ऊँचा होता है तो पीला नहीं होता बल्कि सफ़ेद होता है, सफ़ेद ज़ोरदार चमकदार। और पीला कब होता है? सूरज ग़ुरूब होने से 10-15 मिनट पहले वो पीला हो जाता है, गोल टिकिया टका के आप आँख से देख सकते हैं। जब वो सही जोबन पर होता है, ज़ोर पर होता है, आँख उसको बर्दाश्त नहीं कर सकती, और जब पीला हो गया तो समझें कि वो टिकिया ग़ुरूब होने के करीब है। असल और मुख्तार वक्त जो है वो उस वक़्त तक होता है, यानी सूरज ग़ुरूब होने तक उसका वक्त है जो मजबूर है, उसको कहते हैं वक्त इज़्तिरार, मजबूरी का वक्त है, किसी वजह से फंस गया, नहीं अदा कर सका। सूरज ग़ुरूब होने से पहले भी 10 मिनट पढ़ लेगा तो इंशाल्लाह नमाज हो जाएगी, लेकिन वक्त मुख्तार जब तक सूरज पीला ना हो जाए उस वक़्त तक है। और एक हदीस में आता है कि जिसने मन अदरक रकअतन क़ब्ल अन तग़रुब शम्स फ़क़द अदरक सला, जिसने सूरज ग़ुरूब होने से पहले 1 रकत भी पा ली उसकी नमाज हो गई, सूरज ग़ुरूब होने से 1 रकत पहले। व मन अदरक रकअतन क़ब्ल अन तत्लुअ शम्स फ़क़द अदरक सला, जिसने सूरज तुलू होने से 1 रकत पहले पढ़ ली उसकी फजर हो गई। ये दोनों औकात साबित हैं, लेकिन किसके लिए? जो मजबूर हैं, इज़्तिरारी हालत में है, इख्तियारी में नहीं। इख्तियारी और अफजल हालत जो है वो यही है कि जब सूरज पीला हो जाए। और एक हदीस मशहूर है कि मुनाफिक इंतज़ार करता रहता है, जोहर का वक़्त गुजर गया, असर का वक़्त दाखिल हो गया, अब वो कहता है कि पढ़ता हूँ, फिर देखा कि अभी हाँ सूरज खड़ा है, अभी पढ़ता हूँ, वो पढ़ता हूँ करते वो सूरज के ग़ुरूब होने के करीब जाके पढ़ता है, जिसके बारे में नबी से फरमाया कि ये मुनाफिक है। मुनाफिक की हालत ये है कि वो पढ़ता हूँ करते उस वक़्त पढ़ता है जब सूरज सींग शैतान के दो सींगों के दरमियान चला जाता है, और ये गोया के अब नमाज जो है वो शैतानी हो जाएगी। लिहाजा फरमाया कि ये मुनाफिकाना हरकत है, चाहिए कि सूरज के ज़िंदा होते, सूरज तो हमेशा ज़िंदा है, लेकिन ज़िंदा होते से मुराद ये कि जब तक सूरज की चमक बाकी है उस वक्त तक असर से फारग हो जाएं, उसको पीला होने देने से पहले पहले। अगर कोई मजबूर है वो सूरज ग़ुरूब होने तक पढ़ सकता है, इसी तरह मजबूर आदमी सूरज तुलू होने तक पढ़ सकता है, वरना उसको भी पहले पहले पढ़ लेनी चाहिए। वक्तो सलातिल मगरिब मालम यग़्बिश शफ़क़, सूरज ग़ुरूब होते ही मगरब का वक्त शुरू होता है, कब तक रहता है? जब तक कि शफक गायब ना हो जाए। और शफक क्या है? जो सूरज ग़ुरूब होने के बाद सुर्खी फैलती है, सूरज मगरब में ग़ुरूब होता है, सुर्खी जो है वो मशरक़ में आ जाती है, यानी वहाँ नहीं, सुर्खी मशरक़ में है। अब ये जो सुर्खी है इसको शफक कहा गया। ये सुर्खी सूरज ग़ुरूब होने के तकरीबन आधा घंटा 40 मिनट तक रहती है, इसके साथ उस शफक के गायब होते ही मगरब का वक्त ख़त्म हो गया। लेकिन अभी ईशा का वक्त शुरू नहीं होता, ईशा जो है फिर भी कोई आधा घंटा बाद अजानें वगैरह होती हैं,
तो नमाज का असल वक्त जो है मगरब का शफक के गायब होने तक है, और फिर अगर कोई आदमी मजबूर है और आगे जाके पढ़ता है तो इशा होने तक उसका वक्त जो है उसको मिल जाएगा। और इस सिलसिले में भी इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की राय जो है वो दूसरे लोगों से अलग है। सब ने कहा कि वो सुर्खी जो है वो शफक है, और इमाम साहब का कहना है कि उस सुर्खी के बाद एक सफ़ेदी आती है वो शफक है, जबकि जमहूर अहले इल्म का कहना यही है कि वो सुर्खी जो है उसका नाम शफक है। वक्त सलातुल इशा इला निसफिल लैल औसत, और नमाज इशा का वक्त आधी रात तक है, यानी शफक गायब हुई तो मगरब का वक्त ख़त्म हो गया, थोड़ी देर में इशा शुरू हो गई। और ये इशा का वक्त कब तक रहेगा? जब तक के आधी रात ना हो जाए। अब आधी रात का अंदाज़ा कैसे करेंगे, पता कैसे करेंगे? आज तो घड़ियां हैं आसानी के साथ, मगरब से लेके तुलू आफ्ताब तक दरमियान में जो वक्त आएगा वो आधी रात का वक्त होगा। और आजकल तो बहुत सारे ऐसे प्रोग्राम निकले हुए हैं कि आप उसको ऑन करें, वो आपको डेली बताएगा कि कौन सा वक्त आधी रात का है, कौन सा वक्त तहज्जुद का है, और बाकी नमाजों का क्या औकात हैं। वो ऐसे प्रोग्राम जो है वो मौजूद हैं। व वक्त सलातुल इशा इला निसफिल लैल औसत, नमाज इशा का वक्त आधी रात तक है। व वक्त सलातिस सुबह मिन तुलूइल फज्र मा लम तत्लुअ शम्स, फजर का वक्त तुलूए फजर से लेकर सूरज के निकलने तक है। तुलूए फजर, तुलूए फजर को अब आधी रात तक तो इशा का वक्त हो गया, और उसके बाद थोड़ा वक्त खाली गुजरेगा, फिर तहज्जुद का सुलुसुल लैल, एक तिहाई सा रात का जब बचता है तो तहज्जुद का वक्त शुरू हो जाता है, और तहज्जुद के वक्त के बाद जो है वो तुलूए फजर का वक्त होगा। जब तुलूए फजर का वक्त शुरू होगा तो उसके साथ ही नमाज फजर का वक्त हो जाएगा, और रहेगा कब तक? मालम तत्लुअ शम्स, जब तक कि सूरज तुलू नहीं हो जाता। जैसे कि मैंने एक हदीस का हवाला दिया है कि अगर किसी ने एक रकत भी सूरज तुलू होने से पहले पढ़ ली तो उसकी नमाज हो गई, यानी तुलू से पहले वो शुरू कर चुका है, एक रकत पढ़ ली, दूसरी रकत पढ़ने तक सूरज निकल चुका है, कोई बात नहीं, उसकी नमाज हो जाएगी। लेकिन इज़्तरार वाले की, मजबूरी वाले की, और जो मज़े से जानबूझ के उसने रिमाइंडर ही ऐसे वक्त पे लगाया हुआ है, अलार्म लगाया है कि उठूँ और नमाज पढ़ूँ और दफ्तर का वक्त हो और निकल जाऊँ, तो ये तो जानबूझ कर लेट कर रहा है ना। ये मजबूर का वक्त है तुलूए आफ्ताब के करीब तक, वरना उससे पहले पहले नमाज पढ़नी चाहिए। ये सही मुस्लिम के अल्फाज हैं। और हज़रत अब्दुल्ला बिन अमर की हदीस है, जबकि हज़रत बुरैदा रज़ी अल्लाह अन्हु की हदीस जो है वो भी सही मुस्लिम में है। उसमें असर के बारे में कहा गया, वश्शम्सु बैदा नकिया, असर का वक्त तब तक है जब तक कि सूरज साफ़ सुथरा और सफ़ेद हो, सफ़ेद भी और साफ़ सुथरा भी। अब ये वही पीला होने से पहले पहले का वक्त कहते हैं कि असर का वक्त वहाँ तक है। और हदीस अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह अन्हु में असर के वक्त के बारे में है, वश्शम्सु मुर्तफ़िया, असर की नमाज उस वक्त तक पढ़ें जबकि अभी सूरज थोड़ा ऊंचा हो, यानी पहाड़ों के नीचे या ये जो उफक में होता है थोड़ा सा गुबार उसके नीचे ना गया हो, अभी सूरज थोड़ा ऊंचा हो, उस वक्त तक असर की नमाज पढ़ के उससे फारिग हो जाओ। ये है नमाजों के पांचों औकात। जबकि इसी सिलसिला में हज़रत अबू बरज़ा असलमी रज़ी अल्लाह अन्हु बयान फरमाते हैं, कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युसल्लिल असर हत्ता यरजु अहदुना इला रहलिही फी अक्सल मदीना वश्शम्सु हय्या। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अपना अमल मुबारक जिक्र करते हैं, हज़रत अबू बरज़ा असलमी के, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम असर उस वक़्त पढ़ा करते थे कि असर की जमात हो जाती, हम में से एक आदमी मस्जिद नबवी से निकलता, मदीने के आखिर तक पहुँच जाता, तब भी अभी सूरज बिल्कुल ज़िंदा होता, ज़िंदा होता यानी चमकदार होता। वकाना यस्तहिब्बु अन युअख्खिरा मिनल इशा, और आपको ये पसंद था कि नमाज इशा लेट करके पढ़ें। इशा के नमाज का वक़्त तो शुरू हो गया शफक के गायब होने के थोड़ा बाद ही, लेकिन आपको पसंद ये था कि आप इशा को लेट करें, लेकिन आप लेट किया नहीं करते थे, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, लौला अन अशुक्का अला उम्मती ला अमरतुहुम बिस्सिवाक, अगर मुझे अपनी उम्मत के लिए ये मशक्क़त महसूस ना होती
तो मैं लोगों को हुक्म देता कि वो हर नमाज के साथ मसवाक करें और ईशा की नमाज लेट करके पढ़ें। लेकिन ईशा की नमाज को लेट करके पढ़ना मशक्क़त का बायस होगा। एक आदमी मजदूर है, मेहनत कश है, वो नहीं लेट कर सकता। अगर लेट करेगा तो नमाज के बगैर सो जाएगा। फरमाया मैं मशक्क़त नहीं करना चाहता इनके लिए, लिहाजा ये वक़्त पर पढ़ लें। और ख़ुद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमूमन जल्दी लोगों के लिए जल्दी पढ़ लेते, और कभी कभी ऐसा होता कि जैसे देखा मस्जिद में लोग ज़रा कम हैं, आप लेट हो जाते, और जैसे ही लोग ज़्यादा होते फिर पढ़ते, यानी असल वक़्त से पीछे ले जाते। और देखा है कि आज लोग जमा हो चुके हैं और अभी ज़्यादा देर नहीं हुई, आप तशरीफ़ ले आते और जमात करा देते, यानी ईशा की नमाज को आप आगे पीछे करते रहते थे जैसे लोगों की गुंजाइश होती। तो फरमाया कि वकाना यस्तहिब्बु अन युअख्खिरा मिन अलईशा, ईशा को लेट करना आपको महबूब था। वकाना यकरहु नौम क़ब्लहा, ईशा की नमाज पढ़ने से पहले आप सोना मकरूह समझते थे, सोने को नापसंद करते थे। वल हदीस अबादहा, और ईशा के बाद गुफ्तगू करने को आप नामुनासिब या गैर मौजू समझते थे। अब नींद जो है, नमाज ईशा से पहले सोने का माना ये होगा कि सोया और नींद पूरी करने के चक्कर में लंबा हो गया, नमाज का वक्त निकल गया। अगर आदमी, क्योंकि पहले लोग जो हैं वो खाना खाया करते थे सूरज होते या सूरज डूबते ही, खाना खाया हुआ है और ईशा से पहले सो गया तो अब ज़ाहिर है कि 4-6 घंटे गए, नमाज का वक्त निकल गया। आप अमूमन ऐसा करते कि नमाज ईशा से पहले आपको सोना नापसंद था और नमाज ईशा के बाद गप्पे हाँकना नापसंद था। नबी सल्लम की हयात तय्यबा गप्पों के लिए तो थी नहीं, लेकिन हमारे लिए आपने एक नस्बोलैन मुकर्र कर दिया कि ईशा के बाद बातें करना। बातें क्या हम करेंगे, इधर की उधर की, हम तो गप्पे हाँकेंगे ना। गप्पे हाँकना ईशा के बाद जायज़ नहीं, लेकिन अपने घर वालों के साथ बातचीत करना, यानी मियाँ बीवी हैं वो, अब ज़ाहिर है कि ईशा की नमाज़ पढ़ी तो मियाँ बीवी में बोलचाल ममनू नहीं हो गई, मियाँ बीवी में बातचीत चले कोई बात नहीं। ये वो गप्पे हैं जो आदमी मर्द लोग बैठ गए, औरतें आपस में बैठ गईं और चल सो चल इधर की उधर की मार रहे हैं, ईशा की नमाज़ के बाद आपने इसको जायज़ करार नहीं दिया। अलबत्ता ज़रूरी बातें, अगर कौम व मिल्लत से मुतल्लिका अमूर हैं, एक आदमी बड़ा है, उसके ताबे लोग हैं, मामलात पे कुछ करना है, मीटिंग रखी गई ईशा के बाद, कोई बात नहीं, बात करें। इसी तरह घर वाले के साथ वो मसरूफ़ है, जब तक जाग रहा है कोई बात नहीं है। और ये दुरूस हैं, मुहाज़रात हैं, ईशा के बाद हैं, जलसा सारी रात आपको मालूम है चला करते हैं, बल्कि दो तीन दिन जलसे हुआ करते हैं मुसलसल, तो इनका इस हदीस से कोई ताल्लुक नहीं है, क्योंकि ये उसके लिए जो फालतू गप्पे मारेगा, फालतू बातें करेगा। ये जलसे या दुरूस वगैरह जो हैं ये कुरान और सुन्नत की तालीमात के लिए होते हैं और उनके औकात मुकर्रर होते हैं। वकाना यन्तफिलु मिन सलातिल गदाते हीना यारिफुर रजुलु जलीसहु, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फजर की नमाज तो मुँह अंधेरे शुरू करते, गलस का माना होता है अंधेरा, अंधेरे में फजर की नमाज का आगाज़ करते और 60 से लेके 100 आयात तक पढ़ते। वो यही इसी हदीस में मौजूद है, वकान यकरा बिस्सितीन इलल मिया, 60 आयात या 100 आयात, इसके दरमियान अमूमन फजर में आप तलावत किया करते थे। और उस वक़्त आप नमाज से फारग होते कि आप दाएं आदमी को पहचान सकते थे। अब ये तो उस वक़्त की बात है ना जब ये लाइटें नहीं थीं, अब तो सारी रात पहचान सकते हैं, सारा दिन पहुंचा सकते हैं, दिन के वक़्त भी घरों में लाइटें जल रही होती हैं, रात को भी। तो उस वक़्त चूंकि ये सिलसिले नहीं थे, अंधेरे में नमाज पढ़ते थे, तो जब आप शुरू करते साथ वाले को कोई पहचान नहीं रहा, इतने अंधेरे में खड़े हैं कि ये कौन खड़ा है ये नहीं मालूम होता था, अंधेरा होता था। और जब सलाम फेरते तो उस वक़्त साथ वाले को पहचान लेते, यानी थोड़ा सा रोशनी जो है उसका माहौल खुल जाता था। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये नमाज फजर के लिए 60 से 100 आयात तक का अंदाज़ा जो है वो आपकी नमाज़ों का था।
और फजर की नमाज का सलाम फेरने तक कुछ रोशनी हो जाती थी कि दाएं बाएं वाले आदमी को पहचाना जा सके। और उन्हीं से मरवी एक रिवायत है हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह अन्हु से, पहली अबू बरज़ा से हैं बुखारी और मुस्लिम की हदीस, और बुखारी और मुस्लिम में ही हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह अन्हु से मरवी हदीस में है, वल इशा अहयानन युक़द्दिमुहा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इशा कभी कभी जल्दी कर लेते, व अहयानन युअख्खिरुहा, और कभी कभी लेट कर देते, और उसका सबब बता दिया, इज़ा रआहुम इज्तमऊ अज्जला, जब आप देखते कि सहाबा इकट्ठे हो गए हैं जल्दी जमात करा देते, व इज़ा रआहुम अबताऊ अख़्खरा, जब आप देखते कि सहाबा लेट हो गए हैं आप भी जमात को थोड़ा लेट कर देते। आप अंदाज़ा करें कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा इकराम का कितना ख्याल रखते थे, इकट्ठे हो गए हैं जमात करा दी कि इनको ज़्यादा बैठना ना पड़े, और लेट हो गए हैं जमात भी थोड़ी लेट कर दी तारे सारे लोग जो हैं वो इकट्ठे होकर जमात में शामिल हो सकें। व सुबह कान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युसल्लीहा बिगलस, फजर की नमाज आप मुँह अंधेरे पड़ा करते थे। ये गलस आपकी ज़िंदगी का अक्सर अमल है कि आप मुँह अंधेरे फजर की नमाज पढ़ते, और कभी कभार आपने असफार में यानी रोशनी कुछ फैल गई तब पढ़ी ताकि पता चले कि नमाज का ये भी वक्त है, लेकिन अमूमी आपने मुँह अंधेरे नमाज शुरू की और रोशनी फैलने तक 100 आयात की तलावत करके आप फारग हो चुके। और सही मुस्लिम में हज़रत अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह अन्हु के अल्फाज हैं, फ़ाक़ाम अल-फ़ज्रा हीना इन्शक़ अल-फ़ज्र, आपने फ़जर की नमाज की इकामत उस वक़्त कहलवाई जब फ़जर फूट गई, यानी फ़जर का वक्त जो है वो रात के अंधेरे से फूट कर निकल आया, वन्नासु ला यकादु यारिफु बाज़ुहुम बाज़न, और लोग अभी आपस में एक दूसरे को पहचान नहीं सकते थे, यानी अंधेरा होता लेकिन रात का असल अंधेरा ख़त्म होके फ़जर की पौ फूटना कहते हैं ना, फ़जर की पौ फूट जाती और फ़जर का वक्त आगाज़ हो जाता, आप उसी वक़्त गलस में अंधेरे में ही फ़जर की नमाज का आगाज़ फरमाया करते थे। हज़रत राफ़े बिन खदीज रज़ी खदीज रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान फरमाते हैं, कुन्ना नुसल्लिल मगरब मा रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मगरब की नमाज़ पढ़ा करते थे, फ़यन्सरिफ़ु अहदुना, और हम नमाज पढ़ के निकलते, व इन्नहु ला युबसिरु मवाक़िअ नबलिही, और हम अपने तीर के गिरने की जगह देख लेते। मगरब की नमाज पढ़ी और बाहर निकल के तीर फेंका और तीर जहाँ गिरा उस जगह को हम देख लेते थे कि कहाँ गिरा है, तो इसका माना ये हुआ कि वो अगर तारे के डूबने का इंतज़ार करते रहते तो फिर तीर के गिरने की जगह तो ना पहचान सकते। एक पार्टी है ना जो रोज़ा खोलते हैं जब तारा नज़र आ जाए, और रोज़ा खोलने के बाद फिर वो नमाज मगरब पढ़ते हैं, गोया वो नमाज को लेट कर देते हैं, शिया ख़ास तौर पर नमाज को बहुत लेट करते हैं मगरब की, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक़्त मगरब पढ़ते हैं कि मगरब पढ़ के बाहर निकलकर तीर फेंका, तीर गिरने की जगह मतलब मगरब के बाद काफ़ी रोशनी रहती है देर तक, तो लोग अपने तीर गिरने की जगह भी देख लेते, यानी सूरज ग़ुरूब होने के फौरन बाद मगरब पढ़ लेनी चाहिए, लंबा अरसा जो है वो सितारा अभी निकला नहीं निकला, सितारा नज़र आया नहीं आया, इसका इंतज़ार करने की कोई ज़रूरत नहीं होती। और उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह अन्हा बयान फरमाती हैं, आतम नबी सल्लम ज़ाता लैलतिन बिल अशा हत्ता ज़हबत आमतुल लैल, एक रात नबी सल्लम ने इशा की नमाज़ को इतना लेट कर दिया कि रात का अक्सर हिस्सा गुज़र गया, यानी जो अमूमन नमाज इशा का वक्त था उससे आगे इतना आगे निकल गया कि रात का समझें आधा वक्त जो है वो गुज़र गया। सुम्मा खरजा फसल्ला, फिर आप अपने घर से बाहर तशरीफ़ लाए यानी मस्जिद में आए और आपने नमाज पढ़ाई, वक़ाला इन्नहु लवक्तुहा, ये इशा की नमाज का वक्त है, यानी ये अफजल वक्त है असलन कि नमाज जो है वो आधी रात के करीब जाके पढ़ी जाए, लेकिन साथ ही फरमा दिया, लौला अन अशुक्का अला उम्मती, अगर मैं अपनी उम्मत के लिए इसे बायस मशक्क़त ना समझूँ तो ये वक्त है नमाज इशा का अफजल, लेकिन आप चूँकि सहाबा किराम के सारे हालात को देखते हुए जो उनके लिए आसानी होती थी उसका ख्याल रखा करते थे, जैसे ही इशा का वक्त होता अमूमन सहाबा जमा हो गए जमात करा दी, सहाबा लेट हुए थोड़ी लेट जमात करा दी,
نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے صحابہ کا بہت زیادہ خیال رہتا تھا. ہمارے یہاں مسجد والے کو صدر صاحب کا خیال رہتا ہے. صدر نہیں آئے مسجد کے ابھی انتظامیہ کے, صدر تو جماعت نہیں ہوگی جب تک صدر نہیں پہنچتے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی صدر کا کوئی انتظار نہیں ہوا کرتا تھا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اذا اشتد الحر فابردو بالصلاۃ, جب زوردار گرمی ہو تو ظہر کی نماز کو تھوڑا ٹھنڈا کر لو. یعنی ظہر کی نماز عام حالات میں آپ سورج ڈلتے ہی پڑھتے, لیکن ایک زور گرمی کے وقت میں فرمایا کہ اس کو تھوڑا ٹھنڈا کرو. یعنی سر کے اوپر سے سورج ڈھلا, فوری طور پہ نماز نہ پڑھو, تھوڑا اس کو اور ڈھلنے دو, تھوڑا ٹھنڈا ہو جائے. کیونکہ فَإِنَّ شِدَّتَ الْحَرِّ مِنْ فَيْهِ جَهَنَّمْ, کیونکہ گرمی کی شدت جہنم کی بھاپ سے ہے. گرمی جو تپش ہوتی ہے, یہ تپش ایسے نہیں ہے, یہ جہنم کی بھاپ ہے. لہٰذا ظہر کو گرمیوں کے موسم میں تھوڑا ٹھنڈا, تھوڑا ٹھنڈا کا معنی یہ بھی نہیں ہے کہ عصر کے ساتھ جا کے پڑھو. یعنی اصل وقت جو ہے اگر ظہر کا 12:15 شروع ہوتا ہے یہاں عموماً, تو آپ اس کو 12:15 تک کر لو, 12:15 کی جائے 12:15 کر لو, تاکہ جو زور ہے ڈلنے کے ساتھ وہ آہستہ آہستہ زور کم ہو جائے 12:30 تک. یعنی اتنی گنجائش ہے کہ گرمی کے موسم میں ایسا کر لیا جائے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سب لوگوں کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات پڑھنے, سننے, سمجھنے اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ اوقات نماز اور اس کی کچھ تفصیلات جو ہیں وہ ابھی باقی ہیں. نماز جمعہ کا ذکر بھی آ رہا ہے اور اس کے بعد آگے نماز کے مسائل انشاءاللہ شروع ہو جائیں گے. اللہ تعالی ہم سب کو نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے. درس سے متعلقہ کچھ سوال ہو کسی کے پاس. یہ نعرے میں جو ہے یہ دن کبھی لڑکی ہو جاتے ہیں, کبھی راتیں لڑکی ہو جاتی ہیں, پتہ کہ مہینوں تک چلی جاتی ہے, یہ قطبین کی بات ہے نا, قطب شمالی اور قطب جنوبی میں جہاں 6-6 مہینے دن اور 6-6 مہینے رات رہتی ہے, ان کے بارے میں میری کتاب فقہ الصلاح جو ہیں وہ الحمدللہ چھپ چکی ہے 3 جلدیں. پہلی جلد میں طہارت کے مسائل ہیں, پھر اوقات نماز و فضائل وغیرہ شروع ہوئے ہیں, پھر اوقات نماز کے ضمن میں یہ بات مذکور ہے اور کبار علماء کا فتویٰ موجود ہے کہ وہ جو نارمل اوقات کا علاقہ ہے, خطبین سے نارمل اوقات کا علاقہ کہاں ملتا ہے. مثال کے طور پر سمجھ لیں کہ مکہ مکرمہ لے لیں, ساری دنیا کا مرکز ہے اور نارمل اوقات ہیں, 24 گھنٹے میں دن اور رات مکمل ہو جاتے ہیں. وہ لوگ اپنی نمازوں کے اوقات جو ہیں وہ مکہ مکرمہ کے اوقات کے ساتھ ملا لیں, ان کی ظہر ہو رہی ہے ظہر پڑھیں, ان کی عصر ہو رہی ہے عصر پڑھیں. وہ چونکہ دن تو چڑھے گا 6 مہینے کے بعد, تو دن غروب ہوگا 6 مہینے کے بعد, تو جتنے بھی طویل الاوقات علاقے ہیں ان علاقوں کو اپنے قریبی طبعی اوقات والے علاقوں کے مطابق نمازیں پڑھنی چاہیے. کیونکہ دین جو ہے وہ ساری دنیا کے لیے ہیں, اور اوقات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ مکرمہ میں, مدینہ منورہ میں بیٹھ کے نارمل یعنی 24 گھنٹے کے دن رات میں مقرر فرمائے ہیں. لہٰذا طویل الاوقات علاقوں میں 24 گھنٹے کا دن شمار کر لیں دن رات, اور اس میں 5 نمازیں ادا کریں, نارمل سی بات ہے انشاءاللہ. وہاں پہ قیام اللیل جیسے یہاں قیام اللیل ہوگا, یا جیسے یہاں قیام اللیل ہوگا وہیں وہاں اسی طرح قیام اللیل ہوگا, اسی طرح جب سارا کچھ کرنا یہاں کے حساب سے ہونے کو ظاہر ہے کہ رات کے وقت بھی ان کو دن شمار کرنا ہوگا, دن کے وقت بھی ان کو رات شمار کرنی ہوگی. جیسے جیسے یہاں ہو رہا ہے ویسے ویسے ظاہر ہے کہ آج تو یہ آسانی ہے کہ ساری دنیا کے اوقات آپ کو آپ کے موبائل میں مل جاتے ہیں, کس وقت کس ملک میں کیا اوقات ہیں, موبائل میں وہ ایپ موجود ہے, آپ کھولیں یک وقت دنیا کے کسی بھی ملک کا وقت آپ کو معلوم ہو جائے گا. پہلے زمانہ میں اتنا آسان تو نہیں تھا, لیکن قریب کا علاقہ جہاں نارمل دن ہوتا ہے دنیا معلوم کر ہی لیتی تھی, اور آج تک یہ سلسلہ جو ہے وہ چلتا آ رہا ہے کہ نارمل اوقات کے علاقے کو سامنے رکھا جائے, روزہ اسی حساب سے, نمازیں اسی حساب سے, تہجد اسی حساب سے, قیام اللیل اسی حساب سے, وہ سارا چلے گا.
हत्ता के उनकी लैलतुल कदर भी उसी हिसाब से आएगी। अब ज़ारा कि वो लैलतुल कदर से महरूम तो नहीं रह सकते ना, अल्लाह की मखलूक हैं, अल्लाह की बनाई हुई शबो रोज़ की लाइन में है वो, तो उनके लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसी तरह लैलतुल कदर भी उन्हें मुहैया करेगा कि वो अपनी गिनती करेंगे कि रोज़े 20 मुकम्मल हो गए, वो एतकाह बैठें, या 21वीं रात से लेके 29वीं तक की 5 रातें ताक जो हैं उनमें इबादत करें, अल्लाह ताला उनको लैलतुल कदर का सवाब भी मुहैया फरमाएगा। चलिए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त।